Good name? Is it dolphin? Yes. Yeah. Your good name? Your good name? My name? Yeah. Mark. Mark. Here I'm with Mark and his family. He's a very nice person YouTube channel. and from Sydney, Shani Australia. Traveller. Shani. He's the man. Subscribe our channel. Like and subscribe I love down below. I love Australia. I love Turkey. So thank you so much. Thank you. Thank you. She is my new subscriber. Thank you so Yes. much. Yes. Subscribe and like down below, guys. It's fantastic. Just Very don't nice. do this cruise. It's impossible! Very nice. Very nice family. Thank you so Tell much. him, Adrian. Tell him about It's this. impossible to do it! Thank you. Thank Don't you. worry. Thank you so much. अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शानी ट्रैवलर। देख रहे हैं ना मुझे कि मुझे इंटरनेशनल सब्सक्राइबर्स भी मिल रहे हैं और वो सब्सक्राइब कर रहे हैं। सर्बिया, लेबनान, आई थिंक रशिया, सर्बिया, एंड थैंक यू सो मच फॉर इंटरनेशनल सब्सक्राइबर्स। थैंक यू सो मच फॉर योर लव एंड रिस्पेक्ट। सो पाकिस्तानी को देख रहे हो ना यार, अगर आपने भी सब्सक्राइब नहीं किया तो शनी ट्रैवलर को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन के ऊपर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो जो आपको मिलती रहे। एंड सेकेंडली लकी ड्रा जो है उसमें ज़रूर पार्टिसिपेट करें। सब्सक्राइब करके हैश शनी ट्रैवलर कमेंट में करें ताकि आपको बड़ा ज़बरदस्त से प्राइजेज़ तुर्की से वापसी पे मिलें। सो अभी मैं इस्तांबुल में हूँ, आपको लास्ट में दिखाऊंगा। अभी मैं आपको अपना खाना पीना थोड़ा सा दिखाऊंगा। वीडियो के एंड तक देखना। अगर वीडियो मिस कर दी, अगर ये वीडियो मिस कर दी ना तो कुछ भी नहीं, आपको पूरे इस्तांबुल का टूर कराऊंगा। और इस्तांबुल मस्जिद भी हाजिया सूफिया एंड आपको जनाब जो सबसे बड़ा ट्रिप है, मैंने 2 घंटे का ट्रिप किया अराउंड इस्तांबुल के। सो आप वो एंड तक वीडियो देखें। अभी ट्रिप जो है ना वो समझे कि मैंने हाफ़ दिखाना है और हाफ़ अगली वीडियो में दिखाऊंगा। लेकिन अगर आपने ये मिस कर दिया तो फिर आपने कुछ भी नहीं देखा। आप इस्तांबुल देखें, बोट की ड्राइव लें घर बैठे यार फ्री में। सो क्या चाहते हैं आप? सो लेट्स जंप टू द वीडियो। पहले मैं मेरी खाने की होगी और फिर चिट चैट की होगी, देन यू कैन सी द ट्रिप अराउंड इस्तांबुल। सो जंप टू द वीडियो। सो अभी करीबी हूँ, आपको वॉकिंग भी दिखा रहा हूँ। एक ये रास्ता जा रहा है, लेकिन आज हम मेले हैं जनाब। सो और कोई काम नहीं सिवाय इसके कि यूट्यूब पे वीडियोस। ये मैं बिल्कुल सामने खड़ा हूँ। यार इसका एक अपनी रोब है इस मस्जिद का। और मैंने सोचा था कि यहाँ पे टूरिस्ट होंगे, लेकिन इतना ज़्यादा होंगे ये नहीं सोचा था। मेट्रो ट्रेन भी यहाँ से गुजर रही है, लेकिन बेहतर यही रहता है कि अगर आप टूरिस्ट हैं तो ऊबर को यूज़ करें, क्योंकि काफ़ी लोकेशंस का नहीं आइडिया होता। तो ऊबर की लोकेशन ट्रेसिंग बहुत ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पे एवन साहब से मुलाकात हुई और ये अच्छे खासे दोस्त बन गए हैं। और ये अक्टूबर में जो है ना पाकिस्तान, इनका ट्रिप पहले से फ़ाइनल था, तो ये लाहौर आ रहे हैं। तो इनको मैंने वेलकम किया है कि जनाब मोस्ट वेलकम, आप पाकिस्तान ज़रूर आएँ। पाकिस्तान में आपको गाइड करेंगे किस तरह ट्रैवल, ये फ्रिक्वेंटली ट्रैवल करते रहते हैं। सो ही इज़ अ गुड मैन। मैं इस वक्त आ चुका हूँ जनाब बिल्कुल सी के किनारे। सो
सो आपको दिखाएंगे, बोट का सफ़र भी करवाएंगे, यूरोपियन साइड तक घुमाएंगे। सो बने रहिए और एंजॉय कीजिए मुफ्त में घर बैठे। इस वक्त जी बोट की ट्रैवलिंग के लिए बोट आ चुकी है। आई थिंक ये ज़िंदगी में फर्स्ट टाइम है, कभी पहले ट्रैवल नहीं किया बोट पे। पाकिस्तान में किया तो वो लोकल थोड़ा बहुत किया, लेकिन वो इतना भी ज़्यादा सी में या किसी साइड पे इतना ज़्यादा ट्रैवल नहीं किया, ये पहली दफ़ा। सो ये 2 आवर्स का ट्रिप है, मेरे साथ बने रहे और देखते रहे शानी ट्रैवल। और सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लें और घर में बैठे मुफ्त विजिट करें। अभी आगाज़ हो चुका है जनाब बोट की ट्रैवलिंग का। यहाँ पे हर कंट्री से लोग हैं, सर्बिया से, स्पेन से, मतलब कोई ऐसा कंट्री नहीं है, इवन अरेबियन कंट्री से भी लोग आए हुए हैं। सो आपको यहाँ पे हर कंट्री के लोग मिलेंगे। और शुक्र है मैंने ये परचेज़ कर ली थी, वरना मैं पाकिस्तान से कुछ भी नहीं लेकर आया। तो ऊपर बैठने के लिए मैंने सोचा था कि वहाँ पे सर्दी नहीं होगी, लेकिन यहाँ पे कोई हबस नहीं है, बहुत सर्दी है। गुड नेम? Yes. योर गुड नेम? योर गुड नेम? My name? Mark. Mark. Here I'm with Mark and his family. He is very nice person YouTube channel. and from Sydney, Australia. Shani traveller. Shani, The man. subscribe our channel. Like and I love subscribe down below. I love Australia. I love Turkey. So thank you so much. Thank you. Thank you. She is my new subscriber. Thank you so Yes. much. Subscribe and like down below, guys. It's fantastic. Just Very go nice. do this cruise. It's impossible. Very nice. Very nice family. Thank you so Tell much. him, Adrian. Tell him about It's this. impossible to do it. Thank you. Thank you. Thank you so much. Sleep together in the same igloo, cooked to all the अभी आप जो है ना इसकी कमेंट्री सुनेंगे, वो अपनी तुर्किश लैंग्वेज में, इंग्लिश लैंग्वेज में इसको एक्सप्लेन करेंगे। सो यहाँ पे मैं चुप कर जाऊँगा और आप इस्तांबुल का ट्रिप देखें। सो साथ साथ समझते भी रहे कि वो क्या कहते हैं, साथ साथ वो प्लेसेस भी एक्सप्लेन करती रहती है। सही है। सो जंप टू द वीडियो एंड वॉच। थैंक यू। Los barracones de los genízaros más cercanos al sultán. Los guardaespaldas vivían ahí. Esta parte del palacio no nos ofrece mucho, es más sección de servicio con cocinas, con barracones. La parte más interesante está del otro lado, con el harén y el parlamento. Y la ventaja en este barco, como dije, antes de seguir hacia el Bósforo, hacia adelante, rodearemos la península, entraremos al cuerno y ahí veréis la otra parte del palacio también. Another central dominates Hagia Sophia, called as Hagia Üreyni. Hagia Üreyni means divine peace, and this is the another church construction from Byzantine. Hay otro, el más moderno, de hace 5 años, con 12 carriles, el más grande. No llegamos hasta el último puente, está en la apertura del Mar Negro. Y se consideran como los puentes más transitados del mundo porque como la mayoría de la gente vive en Asia, en la orilla opuesta, y trabajan aquí en la orilla europea, zona financiera, 1 millón de vehículos cruzan los puentes diariamente, dejando 20 días cada vehículo con desde peaje. La municipalidad de Estambul se gana 1 millón de euros diariamente de los 3 puentes. La discoteca más famosa de Estambul, a nuestra izquierda, Sorti, significa salida a clases. Aquí vienen los famosos y entran desde el barco con yates desde aquí.
Debajo del puente hay 50 restaurantes de pescado, no los recomiendo, son turísticos. Luego, saliendo del puente, cuando empecemos la parte más importante de nuestro recorrido, la orilla europea, os enseñaré dónde gente local va a cenar pescado. Pero sí recomiendo caminar el puente, porque hay muy bonitas vistas. Y así veríais uno de los pasatiempos más importantes de los estambuleños, el de pescar sardinas, caballa, desde este puente. El bocadillo de caballa se puede comer a la derecha, justo delante del bazar de las especias, que lo vemos una vez más. Y la Eli significa Señor de los Señores, toma el nombre de quizás el patricio más grande de los últimos sultanes que tuvimos el otomano, aquí construyendo el palacio solo para ver a dos casas. Lo veréis desde el puente a la izquierda. El barrio empieza aquí con la mezquita de Eli de los Señores. A la derecha de esa mezquita hay una plaza Este barrio siempre recibe una brisa agradable del mar Mediterráneo, unos 4 grados más fresco. सो अभी ट्रिप एंड नहीं हुआ अभी तक, तो आपने बिल्कुल थोड़ा सा देखा है। सो आपको नेक्स्ट वीडियो में पूरा ट्रिप भी दिखाऊंगा, और भी बहुत कुछ है, टर्किश म्यूज़िक, लाइव म्यूज़िक, ईच एंड एवरीथिंग ऑफ अबाउट इस्तांबुल। सो बने रहे मेरे साथ, वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, एंड थैंक यू सो मच फॉर इंटरनेशनल व्यूअर्स, एंड थैंक यू फॉर योर सब्सक्रिप्शन। सो पाकिस्तानी आप भी सब्सक्राइब करो, बने रहो मेरे साथ, और घर बैठे फ्री में देखो सब कुछ, एंड सब्सक्राइब करके शानी ट्रैवलर को टाइप करो, ताकि आपको मिले इस तुर्की से वापसी पे एक अच्छा और प्यारा सा गिफ्ट। सो टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।